वाला मॉडल है ना। हाँ भाई कल ही लेके आओ फिर तोड़वा के देख। बस तो ये पुराने वाला है, तेरा वाला थोड़ा हल्का लग रहा है। अबे छपरियों, मेरा देखो यूएस से लेके आया हूँ। मेरा वाला तब भी बेटर है। मेरे वाला देख, ये तो इसका है। हाँ ये मेरा है। देखो इसकी डंडी छोटी है, वाला मेरा है, फिर उसका छेद बड़ा है। अरे नहीं ये तेरा है और ये बच्चा चुप। बस फर्क नहीं है तीनों में, जब कुछ नया है ही नहीं। फसल नया क्यों ले लेते? कुछ नहीं, बस गरीबों की भेड़ चाल है, भीड़ दिखने की। कब तक इसकी भेड़ चाल का शिकार बनोगे? कुछ नया लाओ, इसलिए तुम्हें जरूरत है सैमसंग S25 अल्ट्रा।